क्या बोल रहा है भाई तू? ये जगह बहुत डरावनी है। यहाँ पे नाइट नाइट पे तो मत आना यार। यहाँ पे बहुत मतलब वो डर लग रहा है। ये प्लेस इतनी बड़ी है कि तो आप पूरा आप देख लोगे तो आपका शायद से घंटा 1.5 घंटा तो चला जाएगा। 1-1.5 घंटा भाई आपका चला जाएगा इसको देखने में। हम जितना हो सकता है उतना शॉर्टली आपको दिखा रहे हैं। हाँ। जितना हो सकता है उतना हम कम दिखाएंगे, लेकिन दिखाएंगे आपको पूरा, चाहे ब्लॉग कितना भी भाई लंबा बने। आप एक बार ज़रूर देखना। अभी ये देखो, अभी इधर भी हमारे सामने मतलब कुछ दिखाई दे रहा है। ये अभी आप देख सकते हो भाई, ये देखो। अभी वहाँ से भी मतलब इतनी बड़ी, वहाँ पे भी अभी बाकी है मेन पैलेस जाने का। और अभी यहाँ पे भी आप देख सकते हो भाई, और दूसरा भी कुछ इस तरह मतलब पीछे दिखाई दे रहा है। अभी वो क्या है उसका पता नहीं है। अभी हम वहाँ पे जाते हैं, ये आपको दिखाते हैं भाई। ये आप देखो भाई, यहाँ से हम जाते हैं भाई इसके अंदर। तो ये मतलब क्या है यार, क्या चीज़ है मतलब ये देखो भाई, पूरा यहाँ पे भी खंडर है। और उस तरफ भी मतलब पूरा एकदम जंगल वाला जगह है भाई। तो यार यहाँ पे आने से एक तो दिन में भी डर लगता है यार, तो अभी नाइट में तो ये क्या है? कौन सी चीज़ है? क्या गटर? हाँ, ये तो शायद छोटी सी गटर ही जा रही है भाई। ये आप देखो भाई, पूरा खंडर है यार, ये देख सकते हो आप। मतलब ये अभी भाई यहाँ पे को लगा कि यहाँ पे भाई है यार कुछ, तो हमने दिखाया। ये देखो आप भाई, खुफिया रूम है, ये देख सकते हो भाई आप। क्या भाई? हाँ हाँ, ये भाई खुफिया रूम था। अरे यार उधर कुछ है, क्या है देखते हैं यार। मतलब भाई यहाँ पे यार डर लगता है। अभी हमारे 1-2 भाई वो वहाँ पे सामने चले गए हैं, चल के अपने 2 भाई वो वहाँ से आ रहे हैं। ठीक है, मतलब सब अलग अलग जगह पे था यार, तो यार थोड़ा डर भी लगता है अभी। और देखते हैं यार। अभी आप सब्सक्राइब कर देना चैनल को, लाइक कर देना यार, और फॉरवर्ड भी कर देना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा और बहुत जल्दी 2K हो जाए भाई। तो हम आपको सबसे बढ़िया बढ़िया जगह दिखाते रहे भाई। ये यहाँ पे गटर है भाई पूरा, ये देखो, ये देख सो भाई। यहाँ पे वो मतलब अभी वो जो हमने देखी थी ना भैंस जो चल रही है, तो वो शायद इसमें आके नहाती रही होगी। वो देखो, ये तो चिल्ला रहा है, ये तो चिल्ला रहा है। क्या हुआ ये तो? अरे यार ये देखो, वहाँ पे हमने जब वहाँ से एंटर हुए थे तब हमने देखा था वो कंपनी का गेट। ठीक है, यहाँ पे और मतलब कंपनी नहीं, अभी तो पक्का ही है कि हॉस्पिटल ही है। और अभी यहाँ पे भी एक ये लोगो आया है, ये आप अगर देख सकते हो भाई, देख लो। इसमें क्या लिखा है वो तो ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन पूरा खंडर है। यहाँ पे पानी की बोतलें सब पड़ी है। अभी ये मतलब पूरा खंडर है। सामने आप देख सकते हो, शायद यहाँ पर कैंटीन रहेगा। यहाँ पर भी आप देखो, शायद भाई कैंटीन रहेगा। ओ हो, ये क्या है, क्या है? देखो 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 देखो, भूत आ गया भाई। ये देखो, ये देखो यार, देखो कैसे वो यहाँ से वहाँ पे जा रही है। अच्छा, चकली है मोटी। मतलब ये वो बड़ी वाली है भाई। आपने कभी इसको देखा है तो बताना। पूंछ देखो भाई कितनी लंबी है उसकी, और वो चिल्ला रही है। शायद यही कह रही होगी कि भाई यहाँ पर कुछ है। तो क्या है, यहाँ पर एक मंदिर भी है भाई पुराना। और देखो आप भाई, यहाँ पर मतलब ये क्या बता रही है हमको चिल्ला चिल्ला के कि भाई यहाँ से चले जाओ। चलो ठीक है भाई, हम जाते हैं, आपको डिस्टर्ब नहीं करना है हमें। जाते हैं भाई, ये अपना जो सामने बड़े वाला है उसके अंदर जाके आपको दिखाते हैं वहाँ पे क्या है। ये बहुत खतरनाक दिख रहा है भाई। यहाँ पर भी मतलब एक बोर्ड ये देखो लगाया हुआ था, शटर का है ये शायद, लेकिन अभी इसमें शटर रहा नहीं है भाई। इसमें कहीं से भी आपको रोशनी नहीं आएगी। हाँ, इसमें कहीं से भी रोशनी नहीं आ सकती है। नाइट में तो इधर ये देखो भाई, नाइट में तो इधर कभी भी मत आना, वरना ऐसे ही डर के मारे मर जाओगे भाई।
उसका गारंटी हम नहीं देते। अगर आप आना चाहो अपने रिस्क पे आना। और ये यहाँ से सीढ़ी जा रही है भाई ऊपर। अभी हम जाएंगे, अभी हमारे वो सब भाई को इधर से मतलब बुला लेते हैं ताकि हम अलग ना हो जाए। ये देखो, अब भाई इस तरफ चलो साहब, यहाँ से मतलब सीढ़ी जा रही है भाई। ये देखो यार, ये बहुत बढ़िया, ये भी बहुत बढ़िया है यार। मतलब बहुत सबसे बड़ा हॉस्पिटल है ये भाई, रहा होगा पुराना हॉस्पिटल जो बोलते हैं वही रहा होगा। और इस वीडियो को भाई एक बार लाइक कर देना। क्या बोलते हैं तू? लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। हाँ, तो भाई अभी यहाँ पर हमको एक सीढ़ी दिखाई दिया है, तो हम अभी वहाँ पे मतलब जाने की ट्राई करते हैं। लेकिन ये कहाँ तक जाएगा भाई सीढ़ी? थोड़ा या ऊपर जाएगा, चलिए चलते हैं। थोड़ा सा भी जाता है, इतना भी जाता है, अभी दिखाते हैं भाई को। चलिए भाई, ये हम जा रहे हैं भाई अभी ऊपर। ये आगे हैं हम भाई दूसरे उस पे बालकनी, ऑफिस का खिड़की विड़की कुछ है भाई। और अभी ये मतलब यहाँ से आप देखिए, ये बाहर का व्यू है। और अंदर तो मतलब यहाँ पर सब बेकार है भाई। ये देखो आप, यहाँ पे अभी सीढ़ी भी ख़त्म हो गया है और शायद ये ऑफिस रहा होगा भाई। तो ये गिर जाए उनसे पहले भाई ही तो हम नीचे चले जाते हैं भाई। तभी यार, तो भाई ये कब गिर जाए इसका कुछ पता नहीं है। अभी ऐसी सब ये कंडीशन है। सीढ़ी था वहाँ तक, अभी हमने दिखा दिया आपको। तो अभी आप देखते रहिए भाई। गाइस हमें जितना जितना हो सके उतना सपोर्ट कीजिए, जैसे हम आपको ऐसे दूसरे बता सके प्लेस दिखा सके हम आपको। तो ये तो कह रहा है भाई कि आप सपोर्ट करिए, जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना हम आपको नया नया मतलब दिखाएंगे और पूरी जगह दिखाएंगे आपको। ऐसा नहीं है कि भाई थोड़ा ऐसे ऐसे करके छोड़ दिया, दिखाएंगे तो पूरी दिखाएंगे कि वहाँ पे क्या था, क्या है और क्या नहीं है। तो ये आपने देख ही लिया भाई, यहाँ पर तो हॉस्पिटल ही था, ठीक है। अभी हम जाते हैं, मतलब ये एक दूसरा पुराना खंडर है, अभी उधर ही जाके आपको दिखाते हैं भाई उसके अंदर कुछ है क्या या नहीं। ये दे यहाँ से तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है भाई। तो अभी हम जा रहे हैं भाई आगे थोड़ा। ये आप पीछे देख सकते हो भाई, इसमें जाने का अभी मतलब रास्ता नहीं है। तो अभी वहाँ पर हम किधर से जाएं ये देख रहे हैं भाई। ये पूरी डामर की रोड है। हाँ, रोड भी है, मतलब अभी पूरा डामर का ही है। मतलब ये कुछ ही साल तक यूज़ हुआ है, ये जो भी यहाँ पे हॉस्पिटल था कुछ ही साल तक यूज़ हुआ है, उसके बाद तुरंत बंद हो गया भाई। ये रोड अभी है तो ये उसका प्रूफ दिखा रहा है कि कुछ सालों में यहाँ पे कुछ ऐसा हो चुका कि जिसकी वजह से इस हॉस्पिटल को बंद करना पड़ा। अभी हम आपको दिखाते हैं भाई आगे। और भाई ये जो मेन जगह है, मतलब ये आप देख सकते हो बहुत बड़ी है और ऐसे मतलब है अभी। ये देखो बहुत बड़ी जगह है। यहाँ पर एक तो शायद कोई हॉस्पिटल भी रही है, कंपनी भी रही है, कुछ ऐसा मतलब अभी कंफर्म नहीं हो रहा है। अभी अगर हम इसमें देखेंगे क्या है, ये देखो कुछ बच्चे लोग हैं भाई यहाँ पे फ़ोटो शूट करने के लिए आए हैं वो लोग। अभी हम आपको दिखाएंगे मतलब पूरा बढ़िया से वो हवेली, ठीक है। अभी भाई आप देख सकते हो हमारे एग्जिट पीछे ये वही हवेली है जो मेन है। अभी हम यहाँ पे इसके अंदर जाएंगे और आपको मतलब जो भी है वो पूरा वहीं से ही दिखाते हैं आपको। तो अभी हम चलते हैं अंदर। ये देखो भाई, ये मेन है चीज़, जो मतलब सबसे मेन चीज़ ये है। यहाँ पर भूतिया वो चीज़ बोलते हैं। और ये अपना भाई यही वो पेड़ है, ये देखो इस पेड़ पे वो मतलब लड़का सुसाइड किया था, वो यही पेड़ है भाई। चलो तो अभी हम आपको अंदर का सब दिखाते हैं। चलो ये तो जाते हैं अंदर, यहीं से ही भाई इधर से ही जाते हैं। अभी ये वापस आने के टाइम पे हम ये देखो यहाँ से भाई सीढ़ी जा रहा है। तो अभी भाई ये हम लोग जा रहे हैं ऊपर। आ जाओ ये तो ये देखो भाई, अभी हम पहुंच चुके हैं फर्स्ट फ्लोर पे। अभी हम ये दिखा रहे हैं भाई आपको पूरा। ये देखो ये तो किधर भी जाता है भाई, वो सबसे पहले घुस जाता है। अभी आपको दूसरा कैमरा करके भाई हम दिखाते हैं यहाँ पे। तो ये है भाई पूरा अंदर का व्यू। यही तो अपने हिसाब से भाई चला गया, सब लोग उधर फ़ोटो खींचने के लिए।
अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हो। ये यहाँ पर कुछ मतलब पानी वाला सीन है। ये तो किधर गया भाई, तो आजा। और अभी भाई ये देखो, ये खिड़की से बाहर का व्यू भाई, ये देखो। मतलब अभी लड़के लोग फ़ोटो खींचने के लिए आते हैं भाई, यहाँ पे बहुत सारे आते हैं, ठीक है। ये बाहर का व्यू आप देख सकते हो भाई पूरा। अभी भाई जा रहे हैं दूसरे फ्लोर पे, ठीक है। ये अपने भाई आ रहे हैं दोनों, हितू और ये देखो भाई, ये यहाँ से पूरा जामनगर से आपको सामने के साइड पे व्यू दिखेगा। ये वो वाला पेड़ है भाई, ये देखो। और ये अभी हम आ गए हैं भाई अंदर। यहाँ पर ये लवर लोग ने लिखा है भाई, देखो। बच्चे लोग चिल्लाते रहते हैं, देखो आई लव यू। बहुत सारी मतलब यहाँ पे शायरिया भाई लिखी है, ठीक है। गंदी गंदी है भाई, तो उसको सबको छोड़ो, वो हमको नहीं दिखाना है। ये आप यहाँ से देख सकते हो भाई। नहीं, आगे जाने के लिए तो सेफ नहीं है भाई, वहाँ से वो गिरने वाली जगह है। उनसे अच्छा है अभी हम दूसरे फ्लोर पे चले जाते हैं भाई। ये यहाँ से आप देख लो एक बार, ये देखो यहाँ से वो सामने वाली बिल्डिंग का भी भाई आपको व्यू सामने से सीधा दिखेगा। और देखो, ठीक है। यहाँ पे कुछ बाथरूम वगैरह रहेगा। ये अपना ही तो क्या देख रहा है भाई, पूरा व्यू देख रहा हूँ। इधर से व्यू दिखा देते हैं चलो सबको। वो रास्ता है भाई यहाँ से, ये पूरा दूसरा बिल्डिंग है जो हमने आपको दिखाया, देखो। तो ऐसा है भाई ये पैलेस। तो ये भाई अभी हम पहुँच चुके हैं फाइनली आखिरी फ्लोर यानी कि छत पे। ये देख सकते हो भाई आप, यहाँ से पूरा इस तरफ का व्यू दिखाई दे रहा है। ये सब लवर ने अपना अपना तरीके से दीवारों में सब लिखा हुआ है। और ये पीछे का हमने जो आपको दिखाया, ये देखो, यहाँ से भाई ये सब ऐसा खंडर दिखता है, ठीक है पूरा। ये एक साइड का है भाई। अभी आप दूसरी साइड का देखो, वो सामने आपको दिखा रहा, जो हमने आपको दिखाया था वो सामने वाला हवेली वाला, वो ये दोनों, ठीक है। अभी यहाँ पे लड़के लोग आए हैं, चलिए अभी आगे दिखाते हैं आपको भाई इस साइड से। ये देखो पूरा मतलब एकदम ब्यूटीफुल व्यू आ रहा है। अभी उस साइड से अंदर जाके दिखाते हैं भाई, यहाँ पर क्या है। ये देखो, ये कुछ मतलब जली हुई चीज़ है भाई। इसका यही प्रूफ है कि भाई रात में यहाँ पे लोग आते हैं और यहाँ पे ये देखो कुछ जलाते हैं। ये क्या लिखा है भाई यहाँ पे, बहुत मतलब कुछ बहुत कुछ लिखा है भाई। ये मतलब सब गंदी गंदी चीज़ लिखा है ये। ओह ये देखो भाई, यहाँ पर बहुत सारे पैरों के निशान है भाई, पैरों के निशान है भाई यहाँ पर, देखो आप। यहाँ से तो सामने हमने आपको दिखाई दिया है भाई, लेकिन ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है यार। यहाँ पे ऐसा सिचुएशन है भाई अभी पूरा। ये यहाँ पे किसी ने खोपड़ी लगा दी है भाई, डायन वाले। ये देखो डायन। हाँ भाई चलो उस तरफ आके भाई पूरा व्यू दिखाते हैं भाई। अरे कहाँ से आए हो यार? अच्छा यहाँ से, मतलब खिड़की से अपने भाई आए हैं। बोल भाई। बहुत बड़ी जगह है यार, देखो तो सही, पूरा व्यू इधर से दिख रहा है और इधर से दरिया भी आ गया नजदीक बहुत। हाँ उधर भाई सामने समुद्र है। ये ट्रेन पड़ी हुई है। हाँ यहाँ पे रेलवे स्टेशन लग रहा है भाई, ट्रेन खड़ा हुआ है। और ये देख सकते हो आप, ब्यूटीफुल है भाई एकदम। मतलब बाकी सब ब्यूटीफुल है, यही डरावना है। देखो ये खंडर वाला।
तो भाई आपको क्या लगता है ये जगह पे रात में आना सही रहे? आपके हिसाब से बताना भाई। मेरे हिसाब से तो यहाँ पे रात में आना बिल्कुल ही बेवकूफ़ी की बात होगी भाई, क्योंकि यहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ है जो डरावनी है और बहुत सी ऐसी चीज़ है जो मतलब रात को कुछ ना कुछ लोग आते हैं तो उसका एक्टिविटी यहाँ पे अगर वो करते हैं तो उसका दिखाती है। तो अभी आप अपने हिसाब से बताओ भाई, क्या ये सही चीज़ है यहाँ पे रात में आने के लिए? मेरे को तो भाई लगता है कि ये पूरा श्योर मतलब यहाँ पे कुछ तो है यहाँ पे, वरना ये पूरी इतनी ऐसा बंजर नहीं होता। आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। अभी हम आपको दिखाते हैं फाइनली जो नीचे है, वो जो पेड़ था हमने आपको दिखाया था, अभी वो थोड़ा सा आपको हम पूरा अच्छे से व्यू दिखाते हैं। उस पेड़ पे जो बंदा सुसाइड किया था, ठीक है भाई, यही वो पेड़ है जहाँ पर मतलब लड़के ने सुसाइड किया था, ठीक है। और इसकी वजह से सब बोलते हैं भाई कि ये मतलब पूरा हवेली और ये पूरा हॉस्पिटल जो भी था उस एक की वजह से पूरा खाली हो चुका है। लेकिन हमारा मानना ऐसा है भाई कि उस एक की वजह से इतना बड़ी जगह पे कभी कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। तो अभी आप बताना कि यहाँ पे क्या हो सकता है। आपने अभी हमने फाइनली आपको पूरा ये जगह दिखा दिया है, कहाँ पे क्या है कैसा है, और अभी मतलब कुछ भी छूटा नहीं है, जितना हो सकता है उतना शॉर्ट में आपको दिखाया है। तो अब एक बार ये पूरा वीडियो जरूर देखना और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट में आप ज़रूर बताना कि यहाँ पे मतलब क्या ऐसा है जो जिसकी वजह से ये इतना बड़ा पूरा कंपनी सब छोड़ के चले गए। यहाँ पे अस्पताल था, तो क्या बोलते हो भाई? तो गाइस इसके लिए हमको सपोर्ट करिए, ऐसे बेहतरीन आपको प्लेस दिखाते रहेंगे। यहाँ पे फाइनली हमारा व्लॉग होता है एंड। चलिए आप चलते हैं। बताना भाई कमेंट में क्या है क्या नहीं है, ठीक है। और अभी आप देख ही सकते हैं ये पूरा हवेली है।